हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपको नेचर लोगो डिज़ाइन बना के दिखाऊंगा। नेचर 3D लोगो डिज़ाइन बना के दिखाऊंगा। ये जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है 3D शेप में मैं बना के दिखाऊंगा। तो आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
वीडियो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। आप देख सकते हैं नेचर लोगो डिज़ाइन क्रिएट हो चुका है, 3D लोगो डिज़ाइन बन चुका है। तो आप इस तरह आसानी से बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।